what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they apologize. Assalamualaikum, please subscribe my channel ट्रैक्टर ट्यूब। ये देखें, आपको आज नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ आप लोगों के साथ। 785 ट्रैक्टर विलेज में काम कर रहा है कल्टीवेटर के साथ। मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए, उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये देखें, मतलब हमारे विलेज में बहुत से जो है ना ट्रैक्टर मौजूद हैं। मैसी हो गया, गहाजी हो गया, ये भी तो मैसी का मॉडल है ना। बस मैंने थोड़ी सी वीडियो आपको दिखाने के लिए बनाई है। ये देखिए, अब जो है ना रैपर हो गई और गंदम मतलब गंदम कटाई हो गई, थ्रेशर भी लग गए। अब जो है ना कल्टीवेटर के साथ जो है ना हाल लगाया जा रहा है। ये देखें, पावरफुल ट्रैक्टर है, काफ़ी पावरफुल ट्रैक्टर है ये। इसके साथ हाल लगाया जा रहा है, काफ़ी पावरफुल 385 ट्रैक्टर है। ये देखें।